ये क्या है? ये तो जंगल सफारी गाड़ी है। ये क्या है? नो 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 नो, जंगल सफारी गाड़ी के भीतर एक सिंह है। वाह वाह वाह, इतना सुंदर सिंह जंगल में जा रही है। वेरी नाइस वेरी नाइस। चलो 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 चलो। हम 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 हम। यहाँ पे एक बांस धरा हुआ है। नो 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 नो, बांस के सामने एक मोरग है। रेड कलर मोरग, तुम तो नाच लो नाच लो। वेरी नाइस, तुम यहाँ पे रुक जाओ। वाह वाह, जल्दी से सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब। बस ओ नो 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 नो, ये क्या है? ये क्या बात है? ये तो डंपर ट्रक के ऊपर दो हेलीकॉप्टर है, एक पिंक कलर और ग्रीन कलर। ओ नो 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 नो, तुम दोनों लोग डंपर के ऊपर क्या कर रही है? तुम तो अच्छे नहीं है, अच्छे हेलीकॉप्टर नहीं है। चलो हेल्प मी मेरे को बचा लो। वाह, ट्रक तो छोड़ देना पड़ेगा। ओ, एक हेलीकॉप्टर तो उड़ गया। वाह, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करो। हेलीकॉप्टर तो हम यहाँ पे लैंड करो। ओ नो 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 नो, ये क्या है? ये तो बेबी है। बेबी तो मछली मार रही है। ओ नो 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 नो, इतना सुंदर बेबी, तुम मछली मार रही है। वाह, वेरी नाइस वेरी नाइस। चलो मछली मारेंगे हम। ओ नो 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 नो, ये क्या है? ये तो ऑटो है, मालगाड़ी ऑटो। वाह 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 वाह, मछली लेने के लिए आया है। चलो मछली मारेंगे, हम सब मछली मारेंगे और ले जाएंगे। वाह वाह वाह, इतना सुंदर पेड़ है। या तो डमरू पड़ गया। चलो हेल्प करते हैं हम। चलो चलो चलो, ये तो डोरेमोन लग रही है। ओ नो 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 नो, तुम डोल बजाओ डुम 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 डुम। वाह वाह वाह, चश्मा वाला अंकल, तुम भी डोल बजाओ। वेरी नाइस। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब, जल्दी से सब्सक्राइब करो। वाह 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 वाह, डोरेमोन तो डोल बजा रही है। ओह इतना सुंदर। चलो हमने मछली मारेंगे। वेरी नाइस वेरी नाइस। चलो मछली मारेंगे, मछली लेके जाएंगे घर और खाएंगे। चलो चलो चलो, हम मछली मारेंगे। वेरी नाइस। चलो चलो। ओ, एक मछली तो उड़ गया। वाह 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 वाह, इतना सुंदर, इतना बड़ा मांस। चलो हम मछली मारेंगे और गाड़ी के ऊपर रखेंगे। ओ नो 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 नो, टिंग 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 टिंग। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब, जल्दी से सब्सक्राइब करो। वाह वाह वाह, इतना सुंदर मछली। वेरी नाइस। और मारेंगे। चलो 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 चलो। और एक मछली उठ गया। वेरी नाइस वेरी नाइस। बेबी तो खुश हो गया। बेबी तो अच्छे से खुश हो गया। चलो मछली लेके जाएंगे हम। चलो चलो चलो, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब। ओ रोड पे तो गिर गया इसका वाला। ओ नो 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 नो, एक बेबी भी गिर गया। वाह, वेरी बैड वेरी बैड वेरी बैड, अच्छा नहीं है। चलो हेल्प मी मेरे को बचा लो। रिक्शा को तो बचा लिया हमने। ओ, बेबी को भी बचा लेना पड़ेगा। वाह वाह वाह, बेबी तुम यहाँ पे क्या कर रही है? तुम तो चोट लगी है तुमको।